बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं फिर एक वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ और अल्लाह से दुआ करता हूँ आप लोगों को अल्लाह बीमारियों से महफूज रखे। तो चलिए दोस्तों, मैं आज जो नुस्खा आप लोगों को बताने जा रहा हूँ वो बहुत ही अच्छा है और बच्चों के लिए और बुज़ुर्गों के लिए, दोनों के लिए, बड़ों के लिए है। तो आज का मेरा जो नुस्खा है वो है मोर के पंख पर। ये आप देख रहे हैं, ये मोर का पंख है जिसको मेरे अल्लाह ने डिज़ाइन किया है एक पंछी के ऊपर। तो चलिए दोस्तों, मैं इसकी खूबियाँ बता रहा हूँ, आप इसको आजमाइए। इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आप लोगों को शिफा मिलेगी, क्योंकि मेरा खुद आजमाया हुआ नुस्खा है और मैं वही नुस्खा लेके आता हूँ जिस पर मैंने आजमाया और लोगों पर रिसर्च किया और उन पर फ़ायदा मिला। तो ये मोर का पंख आप जो देख रहे हैं, तो इसकी ये जो आँख है, ये आँख आप देख रहे हैं ये तो ये आँख अगर किसी बच्चे को सर्दी हो जाए, बच्चा 1 महीने का है, 2 महीने का है, 4 महीने का है या हफ्ता 10 दिन का है, तो इस आँख को ये ग्रीन और ब्लू, हरा और नीला जो कलर दिख रहा है, आप खाली इसको निकालिए और निकालने के बाद इसको जला दीजिए। जलाने के बाद इसकी जो राख निकलेगी, इसको थोड़ी सी शहद मिलाकर बच्चे को अगर सर्दी हो गई है तो उसको चटा दीजिए। इंशाल्लाह 1 ही 2 खुराक में सर्दी बच्चे की ख़त्म हो जाएगी। रात में सोने के समय इसको चटाइए या सुबह चटा दीजिए, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो शिफा मिलेगी और बच्चे की सर्दी दूर हो जाएगी। और दूसरा ये है कि अगर बच्चा रो रहा है, चुप नहीं हो रहा, ज़्यादा ही रो रहा है, तो इसके पंखों को लेके उसके सर पर और चेहरे पर लगाइए। इंशाअल्लाह बच्चा चुप हो जाएगा और अपना रोना बंद कर देगा। और तीसरी चीज़ ये है कि अगर बड़े या बुज़ुर्गों को सांस फूलने की शिकायत है, आप ये मान लीजिए जैसे दमा है, तो इसके परों को आप पूरा काट लीजिए या ये पूरा भाग निकाल लीजिए। ये बाल की तरह जो है, इसको आप फेंक दीजिए काट के, और इसको मिट्टी के बर्तन में आप चाहें तो 10 ले सकते हैं, 12 ले सकते हैं, 17 ले सकते हैं, वो आपके ऊपर है। मिट्टी के बर्तन में इसको जला दीजिए, बर्तन आग पे रखिए और ये परों को डाल दीजिए, मोर पंख को, और आग जलाइए और इसको जो है जलाते रहिए। जब ये जल जाए तो इसकी राख बन जाएगी। इसकी राख को आप 1 या 2 रत्ती लेके शहद के साथ रात में सोने के समय, अगर सांस फूलने वाला बंदा, दमा वाला बंदा अगर सोने के समय चाट लेगा और उसके ऊपर से पानी नहीं पीना, बस चाट कर वैसे सो जाना है, इंशाल्लाह 14 से 15 दिन में सांस की बीमारी जो है कम हो जाएगी। और इसी तरीके से अगर 20-25 दिन लेते रहेगा वो, तो अल्लाह ने चाहा तो उसका जो सांस फूलने की शिकायत है या दमा है
तो इंशाल्लाह वो भी ख़त्म हो जाएगा। आपको ये याद रखना है कि 2 रत्ती 3 रत्ती भी ले सकते हैं, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं। 3 रत्ती भी लेंगे तो फ़ायदा ये, शहद उतनी ही लेनी है कि ज़्यादा माजून पतला न बने। तो दोस्तों, इसके ये फ़ायदे हैं, आप आजमाइए, बच्चों पर आजमाइए। मेरा आजमाया हुआ नुस्खा है, इंशाल्लाह आप इससे मायूस नहीं होंगे। आपको अल्लाह शिफा बख्शेगा, क्योंकि अल्लाह ने जितनी भी चीज़ें पैदा की हैं इंसान के लिए ही पैदा की हैं, और बीमारियों से लड़ने वाली ही इंसान के लिए चीज़ों को पैदा फरमाया। तो अल्लाह की ज़ात पर यकीन रखिए और अल्लाह की पैदा की हुई चीज़ों से अपना इलाज करिए। इंशाअल्लाह आपको अल्लाह शिफा बख्शेगा, आप मायूस नहीं होंगे। तो दोस्तों, इसी के साथ मैं और एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि अगर बच्चा रात में बेचैन हो रहा है या रो रहा है तो आप इसकी ये आँख को काट के, अगर बच्चा जिस जगह सो रहा है, पंखे के नीचे सो रहा है, तो इतनी आँख ये इतना काट के आप इसको ये इस तरीके से पंखे पर ये यानी आँख वाला हिस्सा नीचे रखिए और ऐसे चिपका दीजिए पंखे पे जिस जगह बच्चा सो रहा है। तो इंशाल्लाह मेरे अल्लाह ने चाहा तो रात में बच्चा जो बिदक रहा है या उठ के बैठ जा रहा है, रो रहा है, तो मेरे अल्लाह ने चाहा तो वो पहले ही दिन से उसकी ये जो हरकत है बंद हो जाएगी। तो दोस्तों, मेरा बताने का मकसद आप लोगों को यही था। आप मेरे नुस्खे से फ़ायदा उठाइए और दुआओं में याद रखिए। मैं आप लोगों से अब इजाज़त चाहता हूँ और फिर एक नुस्खे के साथ आप लोगों से अगली वीडियो में मुखातिब होऊंगा। तो मुझे इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जय भारत, जय हिंद।